तो हेलो दोस्तों, जैसे जैसे कलयुग का असर बढ़ता जा रहा है, लोगों की आस्था भगवान के प्रति भी कम होती जा रही है। वो इस छोटी सी धरती पे बैठ के दो पैसे आने के बाद उनको ऐसा लगता है कि वही भगवान है, बाकी भगवान नाम का कुछ नहीं है। ठीक है, तो उनकी जानकारी के लिए मैं थोड़ा जस्ट याद दिलाना चाहता हूँ कि जिस पृथ्वी पर हम बैठे हुए हैं उस पृथ्वी का क्षेत्रफल है 12,742 किलोमीटर का। इस पृथ्वी में 26 चंद्रमा समा सकते हैं, इतनी बड़ी है। ठीक है, फिर हम चलते हैं नेपच्यून पे, वरुण ग्रह पे। इसका क्षेत्रफल है 49,244 किलोमीटर का। ठीक है, इस वरुण ग्रह के अंदर 30 पृथ्वी समा जाएंगी, ये इतना बड़ा है। ठीक है, अब चलते हैं यूरेनस, अरुण ग्रह। इसका क्षेत्रफल है 50,724 किलोमीटर का। ठीक है, इस अरुण ग्रह में 32 पृथ्वी समा जाएंगी, ये इतना बड़ा है। ठीक है, अब हम चलते हैं शनि ग्रह पे, सैटर्न। इसका क्षेत्रफल है 1,16,460 किलोमीटर का। ठीक है, इस शनि ग्रह में 470 पृथ्वी ग्रह समा जाएंगी, ये इतना बड़ा है। ठीक है, नेक्स्ट अब हम चलते हैं बृहस्पति ग्रह पे, जुपिटर। इसका क्षेत्रफल 1,39,820 किलोमीटर का है। इस जुपिटर में 820 पृथ्वी समा सकती है, ये इतना बड़ा ग्रह है। ठीक है, अब हम चलते हैं सूर्य ग्रह पे। इसका क्षेत्रफल 1.4 मिलियन किलोमीटर का है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, 1 मिलियन में 10 लाख होते हैं, राइट। तो 1.4 मिलियन किलोमीटर का इसका क्षेत्रफल है सूर्य ग्रह का। सूर्य ग्रह इतना बड़ा है कि इसके अंदर 600 बृहस्पति ग्रह समा जाएंगे। ठीक है, तो अब हम एक जानकारी देते हैं कि जिन लोगों को लगता है कि हम अच्छा कर रहे हैं या जो भी अच्छा करने जाते हैं तो वो दिखावा बहुत ज़्यादा हो जाता है। ठीक है, थोड़ा चलता है, लेकिन इतना ओवर नहीं कि वो जब भी अच्छा काम करते हैं तो उन्हें लगता है कि ऊपर वाले को देखना चाहिए, वो देख रहा होगा, तो खुशी खुशी दिखाते हैं, 4 लोगों को बताते हैं, कोई बात नहीं। लेकिन यही जब वो उल्टा करते हैं या गलत काम उनसे होता है या वो करते हैं जानबूझ के, तो उन्हें तब भी याद रखना चाहिए कि ये जितने बड़े बड़े ग्रह हमने जितने भी बताए हैं ये सब उसी के बनाए हुए हैं। तो जब वो आपका अच्छा देखता है तो उसे गलत का भी पता होगा। ठीक है, तो अब हम आते हैं सूर्य ग्रह, जिसका क्षेत्रफल 1.4 मिलियन था। इसके अंदर 600 बृहस्पति ग्रह आज समा सकते हैं। तो इसी सूर्य मतलब सबसे बड़ा हो गया, आई मीन राइट। तो इसी सूर्य भगवान को, सूर्य देव को हमारे रुद्र अवतार हनुमान जी ने अपने मुंह में दबा लिया था। तो अब आप समझदार हैं, मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, आप समझ गए, राइट। तो नेचर से जुड़े रहिए, नेचर से परे कुछ नहीं है। माया आनी जानी है, आपको सुकून चाहिए तो ये मत भूलिए कि इस धरती को जिसने इतने ग्रह बनाए हैं तो वो है, था और हमेशा रहेगा। थैंक यू, अपना ख्याल रखिए और नेचर से जुड़े रहिए। थैंक यू सो मच।